दोस्तों टिक्की की ऐप कहाँ से और कैसे डाउनलोड करें इसके बारे में जानने की इच्छा बहुत से लोगों के मन में होती है, इसलिए इस वीडियो में हम जानेंगे कि टिक्की ऐप को कहाँ से और कैसे डाउनलोड करते हैं। दोस्तों टिक्की एक भारतीय ऐप है जिसके अभी तक 1 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं, इसीलिए बहुत से लोगों को अभी भी कन्फ्यूजन है कि आखिर टिक्की ऐप को कहाँ से और कैसे डाउनलोड करते हैं, क्योंकि उनके मोबाइल में यह ऐप डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि टिक्की ऐप को कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों टिक्की ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना होगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यहाँ पर प्ले स्टोर है, इसमें हमें एंटर होना होगा। तो चलिए मैं इस पर टैप करके इसके अंदर जाता हूँ। इसके अंदर जैसे ही जाऊँगा यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च फॉर ऐप्स एंड गेम्स का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर हम टिक्की टाइप करेंगे TIKKIK टिक्की और यहाँ पर सर्च बटन पर क्लिक कर देंगे। सर्च बटन पर क्लिक करने के बाद अब देखिए हमारे सामने इंस्टॉल का ऑप्शन आ गया है, तो यहाँ पर हम इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ पर आप इसकी रिव्यू भी देख सकते हैं, इसके 1 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं। जैसे ही मैं इस इंस्टॉल बटन पर क्लिक करूँगा यह ऐप इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए अभी ये वेटिंग फॉर डाउनलोड्स लिखा हुआ है और अभी ये तुरंत ही डाउनलोड हो जाएगा। यह 9 MB का ऐप है, ये देखिए डाउनलोड हो चुका है और इंस्टॉलिंग हो रहा है, अभी मतलब इंस्टॉल हो रहा है, अभी कुछ ही सेकंड लेगा और ये देखिए इंस्टॉल भी हो चुका है। और अब हम इस ऐप को यूज कर सकते हैं इस ओपन बटन पर क्लिक करके। जैसे ही मैं इस ओपन बटन पर क्लिक करूँगा ये देखिए यहाँ पर आप इसका जो इंटरफेस है आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन इंडिया, मतलब यह इंडिया का ऐप है। ये देखिए इस तरीके से आप इस ऐप को डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं बिल्कुल टिकटॉक की तरह, और अपने वीडियो भी इस पर अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने जान लिया कि टिक्की ऐप कहाँ से और कैसे डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये जो ऐप है वो आपको दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आप आसानी से टिक्की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।